हेलो एवरीवन। सो टुडे वी गोना डिस्कस प्रीवियस ईयर टॉपिक वाइज क्वेश्चंस एंड टुडेज टॉपिक इज प्रॉफिट एंड लॉस। अगेन बिफोर वी स्टार्ट, इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो देर इज अ लिंक एंड यूज दैट लिंक टू डाउनलोड दिस PDF एंड ट्राई क्वेश्चन ऑन योर ओन एंड आफ्टर दैट वॉज द सोल्यूशन एट 1.5x आर 2x स्पीड एंड मेक श्योर यू वॉज द सोल्यूशन ऑफ ईच एंड एवरी क्वेश्चन। डोंट स्किप एनी क्वेश्चन, इट डजेंट मैटर यू आर एबल टू सॉल्व आर नॉट, देर मे बी सम अप्रोच यू मे नॉट बी अवेयर ऑफ। ओके, so before we start let's see the trends. So total 14 question has been asked in the last 5 years. There were zero question in the 2018. You know the reason. I have told in the last session that there were about 8 to 9 question from only these topic: average, allegation mixture and ratio proportion. So these three topic you can say like there were little bit in any one or two question, there may be a little bit concept of profit and loss. सो दैट्स वाई यू कैन से देर वर नो क्वेश्चन फ्रॉम द प्रॉफिट एंड लॉस। ओके, क्योंकि इतने ही इन्हीं तीन टॉपिक से इतने ज़्यादा अर्थमेटिक से क्वेश्चन आ गए थे, तो डैट्स वाई कहीं ना कहीं तो कंपनसेट हो गई। सो यू कैन सी लाइक 1-1-1 क्वेश्चन लास्ट 2 ईयर। सो दिस ईयर ऑल्सो यू कैन एक्सपेक्ट 1 क्वेश्चन इन योर एग्जाम। ओके, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन। इफ अ सेलर गिव्स अ डिस्काउंट ऑफ 15% ऑन रिटेल प्राइस, सी स्टिल मेक्स अ प्रॉफिट ऑफ 2%। Which of the following ensures that she makes a profit of 20%? So these are the four conditions that are given. You need to figure out which is the condition. So let's get started. Discount of 15%. Okay, discount of 15% on. So let's say on marked price, and a marked price, retail price, marked price, both are same. Marked price with nega discount, and still make a profit of profit. Kis pe hota tumhara CP par. So this is CP and this is marked price and 85 and 102. Now, which are the following if she wants to make? So I always write like in this order: cost price, marked price, and then come selling price. So cost price is your here 85 and marked price is 102, and selling price you need in such order that this gives you a profit of 20%. So 20% of this is 17. So 17, this is 102. So it means there will be profit of 20% on selling it at marked price basically. So give a discount of 5% on retail price means marked price, no. Give a discount, no. Increase the retail price, no. Sell at the retail price, sell at the marked price. So this is the right answer. So I will be using always this thing: cost price, marked price, then come selling price. This order I will be using to solve the question. Okay, in a market, again for profit and loss question, if you are well with, you are well versed, you understand this multiplying factor concept, then you can solve the questions very easily. Okay, they are just game of multiplying factors. If you understood that, question can be solved very easily. The price of medium quality mangoes is half that of good mangoes. So there are two type of mangoes: medium quality and good quality. Medium quality mangoes is half of good quality. So these are the price पर केजी ले लेते हैं। शॉपकीपर बाइज 80 kg ऑफ गुड मैंगोज, 80 kg ऑफ गुड मैंगोज एंड 40 kg ऑफ मीडियम मैंगोज एंड देन सेल एट दीज एट अ कॉमन प्राइस ऑफ 10% लेस देन गुड वंस। सो सेलिंग प्राइस अब क्या करेगा, सेल्स ऑल ऑफ दीज, कितना टोटल कितना होगा, 120 को सेल करेगा, 10% less than this, 10% less than this, so 10% less than is 1.9 से करें ना, 1.8, so selling on this and so we can find it here cost price, so this is 40x and this is 160x, so that is total 200x is the cost price and selling price is 18 into 12, 12 is the 96, 12, 9, 21 to 116, so this is the cost price, this is the selling price, so this you can see 8% का profit है. Easy one. If Fatima sells 60 identical toys at 40% discount on the printed price, then she make a profit of 20%. 10 of these toys are destroyed in the fire. While selling the rest, how much discount should be given on the printed price so that she can make the same amount of profit? मतलब उसका profit hurt नहीं होना चाहिए, 10 toys उसके destroy हो गए. Okay, so let's say cost price and printed price are marked price and selling price. So suppose this is 100 and 120 hona chahiye, 20% ka profit hai. So marked price, this price is coming after giving 40% discount, so this is marked price, so this is 200.
So see, cost price is 100 and mark price is 200, and this is the this thing. Now 10 of these toys are destroyed. So now you can use two things here. अब देखो, एक तो मैं इक्वेशन बना के करने वाला हूँ, ये अगर इक्वेशन समझ में आती है दैट्स ग्रेट, समझ में आ जानी चाहिए, सिंपल इक्वेशन ही लिख रहा हूँ एवरेज की मैं। अगर नहीं आती है यू कैन अप्लाई एवरेज, यू कैन अप्लाई एलिगेशन, लेट मी शो यू इक्वेशन। तो इसमें देखो क्या हो रहा है, 10 ऑफ, जिन्होंने मुझसे कभी पढ़ा होगा अर्थमेटिक आई हैव टोल्ड दिस अप्रोच, सो 10 1/6 तो है उसको डिस्ट्रॉय हो जा रहे, तो कितना 100% का लॉस हो रहा है, 100% का लॉस हो रहा है। ये मैंने फ्रैक्शन लिखा कितना पार्ट है और कितना प्रॉफिट और लॉस विद साइन। So 100% का लॉस है 1/6 टॉयस पर, एंड रिमेनिंग टॉयस तुम्हारे बचते हैं 5/6। 5/6 को कितने प्रॉफिट पर सेल करना चाहिए, है ना, कितने प्रॉफिट या कितने पर सेल करना चाहिए, सो दैट देयर इज अ ओवरऑल प्रॉफिट ऑफ हाउ मच, 20%, जो जितना पहले था वही रहना चाहिए। सो सॉल्विंग दिस इक्वेशन यू विल गेट द वैल्यू ऑफ x, सो दैट इज -100 एंड +5x, दिस इज 120, 5x इक्वल टू 220, x equal to 44. So this x is 44. So it means on this remaining toys, she must gain a profit of 44%. So to gain a profit of 44%, selling price must be 144. If selling price is 144, marked price is this much, how much discount is given? That is of 56 rupees on 200, that is 28%. So in this way, we can solve this question. One more thing here. If you are not able to write this equation, what you can do? So you can use allegation, like 100% ka loss hai, overall 20% ka profit hai. Ye kitne 100% wale kitne hai? One part hai, aur ye five part hai, aur ye yahan se x ki value nikal aayegi. So agar isko calculate karoge to kitna aa jayega? 44 hi aa jayega, check kar lena. 44 hi aa jayega anyway. Chalo try kar lete hain hum to. Kitna 20 and 120 aa jayega? 5x and माइनस वन, देखो सेम इक्वेशन आ गई, बोथ आर द सेम थिंग, है ना। अगर तुम्हें इक्वेशन नहीं समझ में आ रहा है यूज कर सकते हो। अब देखो प्रॉब्लम जहाँ पर होगी, जहाँ पर तीन से ज़्यादा फ्रैक्शन है ना, देन तुम ये अप्लाई नहीं कर पाओगे, देन यू विल नॉट बी एबल टू अप्लाई एलिगेशन, देन तुम्हें ऐसे करना पड़ेगा। सपोज अब इसमें दो एक और पार्ट क्रिएट कर देते कि लाइक 1/6 हो गया एंड 2/3 एंड 3/6, ऐसे सपोज तीन पार्ट में होता, तब ये हम अप्लाई नहीं कर पाते, अप्लाई करते तो प्रॉब्लम होती। सो दैट्स व्हाई दिस इज द जनरल इक्वेशन, आज यू कैन से ये सिर्फ तुम्हारा एवरेज का इक्वेशन है, नथिंग एल्स, फाइन। और दिस वाज आल्सो इजी, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। सो द मैन्युफैक्चरर ऑफ अ टेबल सेल्स इट टू होलसेल डीलर एट अ प्रॉफिट ऑफ 10%। मैन्युफैक्चरर होलसेलर को सेल करता है 10% प्रॉफिट पे, सो लेट्स से इसका कॉस्ट प्राइस मैन्युफैक्चरर को ये था, तो इसने इतने पे सेल किया होलसेलर को। तो ये चेन वाला क्वेश्चन है ना, होलसेलर ये टेबल सेल करता है रिटेलर को 30% प्रॉफिट, फाइनली रिटेलर कस्टमर को 50% प्रॉफिट, और ये कस्टमर इतना पे करता है, तो मैं कॉस्ट प्राइस निकालना है, इजी वन है ना, इससे आसान क्या ही हो सकता है। तो लाइक इसको 1000 कर लेते हैं। अच्छा, एग्जाम में अगर आई थिंक मोस्ट ऑफ द टाइम आई विल बी यूजिंग कैलकुलेटर, यहाँ पर मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ, बट एग्जाम में आई विल यूज कैलकुलेटर। Like what I will do in this question, I will read the question and then like without doing any calculation, I will just type this thing in the calculator. I will type this and then I will type this and I will type this and I will type this. I will get the answer like 1, 2, 3, 4, 5 click, I will get the answer. जितनी देर पे मैं यहाँ calculate वगैरह करूँगा उतनी 5 click में मेरा answer आ जाएगा इस question का, ठीक है। So 11, 3, 9 and 30 and 15 2, so CP equal to 2000. Easy one again, this is the I think easiest one, कुछ भी नहीं सोचना। Mang buys some candies for 15 a dozen and an equal number of candies, different candies, 12 a dozen. तो एक का है 15 a dozen और एक का है 12 a dozen. So he sells, तो like he sells 16 a dozen. पहले एक का है 15 रुपीज़ अ डोजन 12, और इनका सेम अमाउंट एक्स अमाउंट का परचेज का, तो टोटल इतने रुपीज़ का परचेज किया, एंड देन सेल 16.5 में इन पूरे को सेल कर देता है एंड देयर इज अ प्रॉफिट ऑफ 150। ओके, हाउ मेनी डोजन ऑफ कैंडीज डिड ही बाय ऑल टुगेदर। ओके, तो क्या कर सकते, तो देखो सिंपल है, इसका एवरेज निकल आएगा, एवरेज प्राइस, बिकॉज दोनों इक्वल है ना, सेम क्वान्टिटी, सेम डिफरेंट नंबर ऑफ कैंडीज, इक्वल नंबर ऑफ कैंडीज,
कैंडिस, तो इनका एवरेज निकालो 15 + 12/2 दैट इज 13.5 आ जाएगा। तो एक कैंडी की कॉस्ट प्राइस ये है, सेलिंग प्राइस ये है, तो प्रॉफिट कितने का है 3x और टोटल प्रॉफिट इतने का है, तो कितनी कैंडीज होगी x इक्वल टू 50 मिलता है। इजी वन अगेन है ना, ये देखो ये प्रॉफिट एक कॉस्ट प्राइस है एक कैंडी का, ये सेलिंग प्राइस है एक कैंडी का, और ये x का हो गया, ये x का सेलिंग प्राइस हो गया, अगर टोटल में इतना प्रॉफिट है तो x की वैल्यू ये हो जाएगी। ऑन सेलिंग अ पेन एट 5% लॉस एंड अ बुक एट अ 15% गेन करीब। अच्छा अगर तुम लोग को याद हो ये इक्वेशन हमने पीछे किसी पार्ट में बनाई थी, मे बी इन द रेशियो प्रोपोर्शन, ठीक है, तो दैट विल बी लाइक, पहले चलो देखते हैं, आई थिंक वही क्वेश्चन है उसी टाइप का। करीम गेज 7, तो देखो क्या हो रहा है कि 0.5 लॉस पर, आई होप यू गाइस रिमेंबर, इतने लॉस पर ये तुम्हारा पेन है एंड इतने गेन पर ये तुम्हारा बुक है और ये टोटल 7 है ना, तो ये लॉस को माइनस साइन के साथ और ये ओवरऑल प्रॉफिट होगा 7 का। सो आई होप यू गाइस रिमेंबर दिस टाइप ऑफ इक्वेशन थी कुछ रेशियो प्रोपोर्शन में, आई थिंक अगर 5% गेन पे और बुक को 10% गेन पे सेल करता है तो टोटल 30 रुपीज। पूछ क्या रहा है व्हाट इज द कॉस्ट प्राइस ऑफ बुक, बुक का पूछा, दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड कर दोगे कॉल टू 20 एंड 20 880 बुक का 80 का जाएगा। इजी वन, मुकेश परचेज 10 बाइसिकल्स इन 2017 ऑल एट द सेम प्राइस, सेम प्राइस पे उसने सारी बाइसिकल्स खरीदी 10, ही सोल्ड 6 ऑफ देम एट 25% एंड द रिमेनिंग एट रिमेनिंग 4 एट अ लॉस ऑफ 25%। सो लेट्स से ओके, देखो इसको ऐसे भी कर सकते हैं जो अभी मैंने तुम्हें बताया था, लाइक 25 का प्रॉफिट है 25 का लॉस है ना, और दो और ये रेशियो पता है 25 प्रॉफिट पे 6 है और ये 4 है, यहाँ से x की वैल्यू निकल आएगी, यहाँ से x की वैल्यू निकल आएगी। अदरवाइज जो मैंने वैसे बताया था 6/10 25% प्रॉफिट माइनस 4/10 25% का लॉस, इससे कर लो, इससे करोगे तो देखो ये सेम इक्वेशन बनेगी, इससे यहाँ इक्वेशन बनाओगे तो बनेगा तुम्हारा 25 × 6 = 150 2500 और 6 + 10, अब देखो यही इक्वेशन यहाँ पर बन रही है ना, ये जस्ट मैं तुम्हें इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि तुम्हें समझ में आए कुछ अलग नहीं है, ठीक है। 15 10 तो कितना आ जाएगा 5 आ जाएगा, तो ओवरऑल उसको प्रॉफिट हो रहा 5% का, ओवरऑल प्रॉफिट है 5% का, यहाँ पर ओवरऑल 5 आ गया एक्स की वैल्यू, तो ओवरऑल प्रॉफिट है, दिस इज रिप्रेजेंटिंग ओवरऑल प्रॉफिट दैट इज 5%। इफ ही मेड अ टोटल प्रॉफिट ऑफ 2000%, सो 5% का उसे अगर प्रॉफिट है एंड 5% इज इक्वल टू 2000, तो 100% कितने का होगा, प्रॉफिट जो होता है कॉस्ट प्राइस पर होता है ना, कॉस्ट प्राइस पर होता है, तो कॉस्ट प्राइस 100% होगी तो निकल आएगी कॉस्ट प्राइस, निकल आएगी तुम्हारी ये 5% ऑफ कॉस्ट प्राइस है, क्योंकि प्रॉफिट जो होता है तुम्हारा कॉस्ट प्राइस पे कैलकुलेट है, तो 100% कितना हो जाएगा 20 से मल्टीप्लाई कर दो तो 40,000 हो जाएगा, तो कॉस्ट प्राइस जो है वो 40,000 आ गई बाइसिकल्स की, ओके 40,000। अच्छा ये 10 बाइसिकल्स है ना, 10 बाइसिकल्स हैं तो एक बाइसिकल्स की कितनी आ जाएगी 4000, एक बाइसिकल की आ जाएगी 4000, 10 की है 40,000 और एक की आ जाएगी 4000। अ शॉपकीपर सेल्स 2 टेबल्स ईच प्रोक्यूर्ड एट प्राइस पी, प्राइस पी पे उसने टेबल्स खरीदी हैं एंड सेल्स टू अमल एंड असीम, तो अमल एंड असीम दो लोग हैं, अमल को सेल करता है वो 20% प्रॉफिट पे, अमल का कॉस्ट प्राइस हो गया, असीम का कॉस्ट प्राइस हो गया, ओके अमल फिर बिमल को सेल करता है ओके एट 30% प्रॉफिट, तो दिस विल बी 30% प्रॉफिट, दिस इज द कॉस्ट प्राइस टू द बिमल एंड देन असीम सेल्स टेबल टू बरुण, तो ये बरुण है तुम्हारा और ये बिमल है एंड एट अ लॉस ऑफ 30%, तो लॉस ऑफ 30% 0.8 0.3, तो बिमल और बरुण की कॉस्ट आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गई। इफ अमाउंट बिमल एंड अरुण आर एक्स एंड वाई,
तो बिमल ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया, ठीक है। तो एक्स उससे कंफ्यूज मत होना, अच्छा एक्स तो मैंने यूज़ ही नहीं किया, पी है, ठीक है, तो कोई वरी की बात नहीं। एक्स माइनस वाई बाई पी, तो 1.13 इंटू 1.2, पी पी कैंसिल हो जाएगा, उसको कैंसिल कर देते, 0.8, दिस विल बी 7, 30% लॉस है तो 7 होगा। तो 13 इंटू डेट इज 12 एंड 1300 एंड 130, 156, 1.56 माइनस 0.56 डेट इज 1, सो 1 इज द आंसर। दिस वॉज इन माई स्लॉट, आई रिमेंबर दिस क्वेश्चन। आई थिंक मेरे स्लॉट ये क्वेश्चन क्या था कि लाइक जो मेरा पेपर था उसमें ये लास्ट क्वेश्चन था, आई वॉज जस्ट डूइंग दिस क्वेश्चन इन द लास्ट, लाइक कुछ सेकेंड ही स्क्रीन पर बचे थे। अ पर्सन स्पेंट 50,000 टू परचेज अ डेस्कटॉप कंप्यूटर एंड अ लैपटॉप कंप्यूटर। तो टोटल 50,000 एक डेस्कटॉप और एक लैपटॉप के लिए ये स्पेंट होता है। ही सोल्ड द डेस्कटॉप एट 20% प्रॉफिट, इसको 20% प्रॉफिट पे, एंड ओके एंड सोल्ड इट एट 10% लॉस, एट 10% लॉस, तो 10% लॉस, 20% प्रॉफिट, एंड उसे ओवरऑल प्रॉफिट होता है 2% का, तो 2% ऑफ दिस इज 1000, 2% ऑफ दिस 1000 है ना। सो निकालना क्या है, प्रॉफिट परचेज में प्राइस रुपीज ऑफ द डेस्कटॉप, परचेज प्राइस इन रुपीज, डेस्कटॉप का प्राइस निकालना है। तो क्या करें, इसको कर दें 1000, तो ये हो जाएगा 1 लाख। सो जस्ट टू इक्वेशन टू अननोन, अगेन देखो ये इक्वेशन हमें लाइक जो आई डेंट रिमेंबर, आई थिंक रेशियो प्रोपोर्शन में था, वहाँ पर कई बार ऐसी इक्वेशन हमें बनाने को मिली और यहाँ पर भी देख रहे हो कई बार हो रहा है। अब इस इक्वेशन को देखो ऐसे अगर लिखोगे तो, रुको मैं बताता हूँ, पहले मैं हटा देता हूँ, इन इक्वेशंस को अगर ऐसे लिखोगे तो आसान है, ये बात आई होप तुम समझ पा रहे होगे, लास्ट जब किया होगा हमने तब भी तुमने समझ देखा होगा। अगर तुम इसको ऐसे ना करके, है ना, अगर तुम ऐसे ना करके इसको ऐसे करो तो प्रॉब्लम होगा कि लाइक सोल्ड एट अ प्रॉफिट ऑफ, कि लाइक तुमने डेस्कटॉप का ले लिया तो डेस्कटॉप को इतने पे सेल किया, है ना, ऐसे करोगे तो प्रॉब्लम होगा और इसको इतने पे सेल किया, दिस इज द बेटर वे, ठीक है। आई थिंक ये फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन हम कर रहे होंगे, इस स्लाइड पे दूसरा क्वेश्चन है और उस स्लाइड में भी हमने रेशियो प्रोपोर्शन है जहाँ पर भी किया वहाँ पर भी 2-3 क्वेश्चन हमने किए थे, मैंने तुम्हें दिखाया भी था, देखो बार बार रिपीट कर रहा है। ओके अब डी का वैल्यू निकालना है, तो दिस डी इज सेम, दिस इज द डी इज सेम, दिस डी एंड एल इज सेम, ऐड कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं 1,50,000, है ना, तो दिस इज 50,000 इज द आंसर, 50,000 इज द आंसर, इजी वन। अनिल बायज 12 टॉयज एंड लेवल ईच अदर ईच विद द सेम सेलिंग प्राइस। अनिल ने 12 टॉयज, अनिल 12 टॉयज और सबका सेम सेलिंग प्राइस रखा, तो लाइक लेट्स से सेलिंग प्राइस सबका एस पी रखते हैं। ही सेल्स 8 टॉयज इनिशियली 20% डिस्काउंट ऑन द लेवल्ड प्राइस, तो लेवल्ड प्राइस इज योर मार्क्ड प्राइस, तो तीनों चीज़ें आ जाएंगी, तीनों चीज़ें मैं लिख लेता हूँ, मार्क्ड प्राइस, सेलिंग प्राइस। तो उसने कुछ सेलिंग प्राइस सपोज लेट्स से एक्स रखा था, एंड ही सेल्स 10 टॉयज, 8 टॉयज एट 20% डिस्काउंट ऑन द लेवल प्राइस, लेवल प्राइस वी डोंट नो येट। देन ही सेल्स द रिमेनिंग 4 टॉयज एट 25% एडिशनल डिस्काउंट ऑन द डिस्काउंटेड प्राइस, थस ही गेट्स टोटल दिस मच, ओके, एंड मेक्स अ 10% प्रॉफिट विद नो डिस्काउंट, हिज परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट वुड हैव बीन विद नो डिस्काउंट, विद नो डिस्काउंट। सो लाइक 20% डिस्काउंट, 8 टॉयज, लेवल्ड प्राइस, लेट्स से इसको ले लेते हैं सेलिंग प्राइस की जगह, लेट्स टेक मार्क प्राइस, मार्क प्राइस इज इट, एंड 20% डिस्काउंट, तो इसको कितने पे, इतने पे सेल करेगा, कितनों को, 8 टॉयज को, तो मार्क प्राइस इस पे 8% को, तो ये आ गया 8 टॉयज का, दिस इज सेलिंग प्राइस, ठीक है, ये सेलिंग प्राइस मैं निकाल लूँ। देन ही सेल्स 4,
फोर टॉयज को सेल करा एडिशनल 25% डिस्काउंट, एडिशनल 25% डिस्काउंट, तो 20 का तो पहले था, 25 का हो जाएगा, 25 का डिस्काउंट हो जाएगा 3/4 लिख लो या 0.75 लिख लो, अब ये डिपेंड करता है कि क्या कैलकुलेशन में आसान हो रहा है, यहाँ पर 3/4 आसान हो तो मैं 3/4 लिख रहा हूँ, तो ये सेलिंग प्राइस निकल आएगा, दिस इज 6.4 एंड दिस इज 2.4, सो दिस इज 8.8x, सो ये मार्क प्राइस था, ये सेलिंग प्राइस आ गया, ओके ये मार्क प्राइस था। अच्छा ये हाँ एक और, ये मैंने एक का लिया था, ये मैंने सिंगल का लिया था, तो 12 का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा 12x, और ये 12 का सेलिंग प्राइस है, ये 12 का मार्क प्राइस है, ठीक है। अब कॉस्ट प्राइस कितना होगा, कॉस्ट प्राइस निकालना, ओके थस ही गेट अ टोटल ऑफ दिस मच एंड मेक अ प्रॉफिट ऑफ 10%, तो जो सेलिंग प्राइस है ये 10% प्रॉफिट के बाद है, तो 1.1 तो 8x, तो कॉस्ट प्राइस ये है, 12 टॉयज का कॉस्ट प्राइस ये है, मार्क्ड प्राइस ये है, सेलिंग प्राइस ये है, ठीक है। विद नो डिस्काउंट हिज परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट वुड हैव बीन, ओके सो ग्रेट, दिस इज अ रिडंडेंट डेटा, दिस इज अ रिडंडेंट डेटा जस्ट टू गेट यू, जस्ट टू कन्फ्यूज यू, जस्ट टू इंक्रीज योर कैलकुलेशन। अब ये क्वेश्चन इसके बिना भी सॉल्व किया जा सकता है, इसको यूज करके भी सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। इस ये रिडंडेंट डेटा है जस्ट टू वेस्ट योर टाइम, दिस आर लाइक आई थिंक दिस आर फैबुलस क्वेश्चन, इज अ गुड क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये, नॉट लाइक इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड है, डायरेक्ट नहीं है, मैनी लाइक बहुत लोग तो इसी में स्टक हो जाएंगे, अननेसेसरी डेटा में डील करेंगे, रिडंडेंट डेटा। एंसर इज अगर कॉस्ट प्राइस इतना है और मार्क प्राइस पर ही सेल करेगा तो कितना हुआ 50% का प्रॉफिट है, 50% का प्रॉफिट। दिस डेटा इज नॉट रिक्वायर्ड, दिस इज द रिडंडेंट डेटा, आई होप यू गॉट इट, अननेसेसरी इसमें स्टक नहीं होना, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं, अच्छा क्वेश्चन था, डेट वॉज नॉट एज स्ट्रेट फॉरवर्ड, मीडियम डिफिकल्टी लेवल यू कैन से। अ मैन बायस 35 kg ऑफ सुगर एंड सेट अ मार्क प्राइस इन ऑर्डर टू मेक अ 20% प्रॉफिट, तो मार्क्ड प्राइस, सेलिंग प्राइस एंड कॉस्ट प्राइस। अच्छा ये मैं ऐसे सॉल्व करता हूँ, तुम्हारा कुछ और तरीका हो सकता है, आई फाइंड इट इजियर, जब मैं ऐसे करता हूँ मुझे आसानी से चीज़ें दिखती हैं, तो तुम जैसे कंफर्टेबल हो वही चीज़ यूज़ करना, बट मुझे काफ़ी ज़्यादा ये लाइक मैनेजेबल लगता है, मुझे ऐसे काफ़ी ऑर्डर्ड में लगता है। 35 kg ऑफ सुगर एंड सेट अ मार्क प्राइस इन ऑर्डर टू मेक अ प्रॉफिट ऑफ 20%, तो अगर ये x है तो इसे 1.2x रखेगा ना, 20% का प्रॉफिट चाहिए। 5 kg एट दिस प्राइस एंड 15 kg एट 10% डिस्काउंट, 3 kg ऑफ सुगर इज वेस्टेड, ओके एंड ही सेल्स द रिमेनिंग सुगर बाय रेजिंग द मार्क्ड प्राइस बाय पी परसेंट, सो एज टू मेक ओवरऑल प्रॉफिट 15%, ओके सो हम क्या कर सकते हैं, अब देखो उसको वैसे वो इक्वेशन जो हमने बताई थी ना वो बना सकते हैं, अब देखो इसमें एलिगेशन लगाओगे तो प्रॉब्लम आएगा है ना, बिकॉज तीन चीज़ें दी हुई हैं, तो 5/35, 5 kg सुगर उतने इसी पे सेल किया ना, तो 20% प्रॉफिट के साथ सेल किया। अब 15 kg को क्या किया, 10% डिस्काउंट इस पर दे दिया, अगर 20% तुम बढ़ा दोगे और फिर 10% डिस्काउंट दोगे तो कितना हो जाएगा 8% का प्रॉफिट, तो यहाँ पर कितना 8% का प्रॉफिट आया, तो 8 लिखेंगे कितने हो गए 20 हो गया, पर 3% उसके वेस्ट हो गए, तो 3% उसे क्या होगा 100% का लॉस, इसको माइनस के साथ 100% का लॉस। रिमेनिंग कितनी बचते हैं 23 एंड 12 बचेंगे ना, 12 पे एक्स निकालना है हमें, क्या प्रॉफिट क्या लॉस है डैट वी नीड टू फिगर आउट, उसे कुछ मार्कडअप किया ना है ना, ये निकालेंगे कि इस पर क्या फाइनल आ रहा है, ओवरऑल 15% का प्रॉफिट है। इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, 5 और ये कैंसिल दिख रहा है, ये थोड़ा कैलकुलेटिव हो गया पार्ट, एनीवे लेट्स 35 100, 15 एट 120 होता 300, सो दिस इज 80 माइनस 80 है ना, माइनस 80, सो 15 तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, 80/35,
16 फाइव्स इतनी होते हैं, 7 फाइव्स होते हैं, 12 35x इक्वल्स टू 15, 15 सेवन जा 105 होता है, 105 और 16 1 to 1 होता है, 1 to 1 by 7, आई होप आई एम डूइंग राइट। ऐसे क्वेश्चन में मुझे डर लगने लगता है कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो जाए। 7 5, सो एक्स इक्वल टू 605, 5 5 12 5 60 upon 12। तो अब इस पे ये पॉजिटिव आ रहे हैं है ना, तो इस पे इतना प्रॉफिट हुआ होगा, जो रिमेनिंग है, रिमेनिंग जो एक्स बच रहे हैं, जो 12 बच रहे हैं, उन पे इसे फाइनली इतने परसेंट का प्रॉफिट हुआ होगा, इतने परसेंट का प्रॉफिट हुआ होगा। अब देखते हैं अब क्या करना है इसमें, व्हाट इट हैज आस्क्ड। आई होप ये सब समझ में आ गया होगा, ये मैं हटा रहा हूँ। He sells the remaining sugar by raising the malt price by p%. तो उसे पहले 20% का प्रॉफिट था, अब ये वाला फॉर्मूला पता होगा। अब देखो जहां पर जैसी नीड हो वो चीज यूज कर लेते हैं। अब यहां पर मुझे लग रहा है ये जल्दी करेगा सॉल्व, तो मैं ये यूज करूँ। यहां पर मैं कुछ ऐसा सोच नहीं रहा हूँ, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगा रहा हूँ, जस्ट इंट्यूटिव है ये, क्योंकि इतने सारे मैंने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, इतनी बार कर लिए हैं, तो मुझे वो इतनी जल्दी क्लिक कर जाता है कि कहां पर कौन सी चीज जल्दी काम करेगी। तो जितनी ज़्यादा तुम प्रैक्टिस कर लोगे तुम्हारे साथ भी ये चीज़ें होने लगेंगी। अब मुझे दिख रहा है कि ये वाला अगर फॉर्मूला, अभी तक देखो मैंने ये फॉर्मूला नहीं यूज़ किया होगा, ए प्लस ए बी बाई 100। सो डैट्स वाई ऑलवेज यूज टू से कि लाइक सिर्फ एक ही चीज़ पे स्टक ना रहो कि लाइक मैं एग्जाम में यही यूज़ करूँगा, आई विल नॉट चेंज एनी अप्रोच, है ना। एग्जाम में हो सकता है उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को अगर उस अप्रोच से करो तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा, उससे करोगे तो थोड़ा टाइम लग जाएगा। सो हमें अपना टाइम बचाना है, तो इफ यू वॉन्ट टू सेव योर टाइम, इफ यू वॉन्ट टू डू फास्ट, देन यू हैव टू नो मल्टीपल अप्रोच, है ना। डिपेंडिंग ऑन एट डैट, लाइक मेरा ये मानना है कि एग्जाम में जाने के लिए, अगर मैं एग्जाम के लिए जा रहा हूँ, आई नो ऑल द बेस्ट अप्रोचेस, आई नो ऑल हुक्स एंड क्रुक्स, लाइक मेरे मार्क्स आने चाहिए कैसे भी करके, है ना। तो ये एजेंडा होना चाहिए। अब इसमें कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं मैं एक ही अप्रोच यूज करूंगा इसे, जैसे मैंने तुम्हें अगर पढ़ाया होगा, अगर तुमने क्लास की होगी तो मैं तुम्हें वहां पर लाइक 3-4 अप्रोच बताऊंगी मल्टीप्लाइंग फैक्टर को डील करने की। एक तो ऐसा वाला है ना, एक तो फ्रैक्शन वाला, फिर एक तुम्हें ए प्लस बी वाला, तो ऐसे करके मैंने अप्रोच, तो तुम्हें सारी चीजें आनी चाहिए, इतना टाइम होता है कैट प्रिपरेशन के लिए ना, तो लाइक आई थिंक वो तुम्हें आनी चाहिए सारी चीजें। तो लेट्स यहाँ पर ये वाला अप्रोच यूज करेंगे, तो लेट्स से ये ओवरऑल इसमें इतना आ गया, ओवरऑल जो यहाँ पर प्रॉफिट है वो ये है 20%, 20% उसने पहले बढ़ा दिया था। अब मार्कअप लेट्स से एम का किया उसने, ठीक है, तो इससे तुम्हारा एम का वैल्यू आ जाएगा। अगेन मैं समराइज करते, तो मैंने अभी तक क्या किया, तो मैंने वो फ्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन वाला प्रॉफिट लॉस मल्टीप्लिकेशन वाला फॉर्मूला यूज़ करके ये वाला जो पार्ट था 12 पे उसने क्या किया, फाइनली उसने 12 को कितने प्रॉफिट पर बेचा। मैंने पी नहीं निकाला, 12 जो टॉयस थे उनको फाइनल कितने प्रॉफिट पर बेचा, ठीक है, वो निकाल लिया। ये निकालने के बाद फाइनल प्रॉफिट कितना, इस फाइनल प्रॉफिट में इसमें एक तो उसने 20% पहले इंक्रीज किया था और उसके बाद ये पी परसेंट का मार्कअप किया, सो दिस इज पी। तो ये पी हम निकाल रहे हैं अब, तो लाइक अब तुम्हें पता होगा कि ये क्या बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, लाइक कॉन्सिक्यूटिव इंक्रीज और कुछ बोलते हैं, सक्सेसिव इंक्रीज, है ना, सक्सेसिव इंक्रीज। तो लाइक इसको पहले तो उसने 20% से इंक्रीज किया था, फिर पी परसेंट से इंक्रीज किया है, और ओवरऑल इंक्रीज आया तुम्हारा ये, ओवरऑल इंक्रीज आया ये, ओवरऑल प्रॉफिट आया ये। तो ये फॉर्मूला हम यूज़ कर ये P की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे। तो दिस इज -20 हेयर कर दो, -20 एंड तो ये 1/5 है ना, 1/5 p/5, तो बेसिकली 6 p/5 240 605 -240 5 5 2 3 upon 12, so p निकालना है ना, p equals to 72 36 into 5। डेफिनेटली आई विल यूज कैलकुलेटर, मेरे से अब तो नहीं होगा एग्जाम में, तो आई डेफिनेटली यूज द कैलकुलेटर, बट अभी तो कुछ करना पड़ेगा इसका। लेट्स टू मल्टीप्लाई टू हेयर and multiply 2 here, so this is 3650, this is 144,
एग्जाम में डेफिनेटली आई विल बी यूजिंग कैलकुलेटर, मुझसे कैलकुलेशन नहीं होगा. तो लाइक नाउ 144 जैसे एकदम लाइक फिफ्थ क्लास में करते थे वैसे करूंगा मैं. 14 थ्री से तो नहीं होगा, टू से होगा. तो टू वाले दो ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है. अगर एक ही दिख रहा होता तो मार्क करके आगे बढ़ जाते हैं. 288, 1587 है ना. तो अपने पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए ना, मार्क करके आगे बढ़ जाएंगे. 17 से अगर हिट जाएगा तो 9 एंड 0. सो 144, 2 तो नहीं आएगा, 2 से आगे ही आएगा, 2 से आगे ही आ जाएगा. तो 5 दिए हुए, 5 ट्राई कर लेते हैं. अच्छा नियरेस्ट बोला होगा, हाँ नियरेस्ट बोला. 4, 5 20 एंड 720, इससे तो आगे ही आ रहे हैं. 720 नहीं, 5, 4 20 14, 5 70 होता है ना. 720 से तो यार ये आ गए, 20, 25 से तो ज़्यादा आ रहा है. 144.6 देख लेते हैं. 4, 6 24 मे भी हमने की गलती की. 14, 6 84 84 to 86 एंड 144.8 10 10 26 कुछ आ रहा है. आई विल गो विथ 25. ओके सो देख ले रहा अगर इसमें कहीं मिस्टेक हो. आई होप आई हैव डन एवरीथिंग फाइन. होप मैंने सब सही किया. बट 26 आ रहा है मेरा आंसर. मे बी मैंने कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक कर दूँ, बट कॉन्सेप्ट आइज एवरीथिंग इज फाइन. तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना अगर यहाँ पर कोई गलती हो, ठीक है. अगर इसमें कुछ गलत हो तो लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन. और इसका आंसर भी कहीं से मैच करा लेना, ठीक है. आई विल ऑल्सो चेक अगर कुछ गड़बड़ होगा कौन से 13 पर है, ठीक. आई विल चेक इसका आंसर 25 आ रहा है या नहीं आ रहा है. अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आई विल लेट यू नो, ठीक है. ओके अदरवाइज कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो देख लेना और मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में. अमल परचेसेस सम पेन सेट 8 ईच, 8 पर वो कुछ पेन खरीदता है. वी डोंट नो हाउ मच. टू सेल दीज ही हायर्स एन एम्प्लॉय एट अ फिक्स्ड वेज. ओके तो 8 पेन वो परचेस करता है. लेट से एक्स पेन वो परचेस करता है. लेट से एक्स पेन वो परचेस करता है. ओके 100 के रुक जाओ, अभी रुक जाओ. अभी 8 ये नहीं पता मैं कितने वो करता है. 8 पेन परचेस करता है, 8 रुपीज पे करता है, कितने नहीं पता. प्राइस है बेसिकली. टू सेल दीज ही हैड्स एन एम्प्लॉय फिक्स्ड वेज. तो उसका वेज लेट से डब्लू, फिक्स्ड वेज है तो है ना, ये फिक्स रहेगा. ही सेल्स 100 ऑफ दीज पेन एट 12 ईच. तो 1200 के वो पेन सेल करता है. अच्छा रिमेनिंग अभी कुछ बच जाते हैं. रिमेनिंग 11 ईच पे सेल करता है. तो लेट से एक्स बच जाते हैं, एक्स. तो टोटल इतने का सेल करता है. तो लाइक 100 उसने पहले सेल कर दिया और एक्स ऑफ रिमेनिंग है, ठीक है. तो टोटल पेन तुम्हारे इतने हो गए. इतने पे सेल करने पर ही मेक्स अ प्रॉफिट ऑफ 300. तो कॉस्ट प्राइस से उसके 300 बढ़ जाते हैं. तो कॉस्ट उसकी कितनी थी, 800 प्लस एक्स. 8 से उसने सारे खरीदे इतने थे और उसका वेजेस और क्या और एक चीज़ और इसको इतना प्रॉफिट हो जाता है. दिस इज द इक्वेशन. ये इक्वेशन आ गई. अगर इसको सॉल्व करें इस इक्वेशन को, 1200 800 तो डेट इज 300 तो जीरो हो जाएगा. 8, 3, 11 एंड 300 डेट इज 100. अच्छा वो 400 हो रहा था. 8x-11x तो w-3x. आई होप सही है सब कुछ. If the remaining he makes a profit while he net a loss of 300 if the अगर वो 9 पे सेल करेगा 1200x plus 9x 1200 plus 9x है ना. अब वो इसमें क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है 300 का. सब कुछ सेम रहेगा, यहाँ पर 300 का लॉस हो जाएगा. नाउ 1200 800 500
700 आई थिंक 700 आ जाएगा. 12 8 4 3 7 राइट 700 माइनस इधर आएगा एटेक्स तो डब्ल्यू माइनस एक्स आ जाएगा. सो टू इक्वेशन टू अननोन दिस कैन बी सोल्व इजिली. वेज निकालना है यू हैव टू फाइंड द वेज. तो क्या करें किसी को भी सोल्व लाइक एट से नहीं होगा सबट्रैक्ट करना पड़ेगा. एक्स को एलिमिनेट कर दे थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं. थ्री से मल्टीप्लाई कर दियो और सबट्रैक्ट कर दियो. थ्री से मल्टीप्लाई करके सबट्रैक्ट कर दियो तो डेट इज 2000 माइनस का 2000 माइनस का ये और ये सबट्रैक्ट हो जाएगा. डब्ल्यू इक्वल टू 1000. सो 1000 इज द आंसर. इजी था ये जस्ट है ना जस्ट इक्वेशन लिखनी थी. दो अ पर्सन बायस टी ऑफ थ्री डिफरेंट क्वालिटीज 800 500 एंड 300 पर केजी. सो 800 पर केजी 500 पर केजी 300 पर केजी रिस्पेक्टिवली एंड द अमाउंट बॉट इन द प्रोपोर्शन. तो ये 2 3 5 इस रेशियो में परचेज की गई हैं. सी मिक्सेस ऑल टीज एंड सेल. ओके तो लाइक ये 2x ये 3x और इतना पर किया है. तो दिस इज 1600 इसका कॉस्ट आएगा. इसका 1500 आएगा टोटल कॉस्ट. ये क्वांटिटी है और ये प्राइस पर केजी है. दैट इज 1500x. ठीक है. सी मिक्सेस ऑल द टी एंड सेल 1/6 ऑफ द मिक्सचर एट 700 केजी. तो इनका एवरेज प्राइस निकालो जैसे हमने पीछे क्वेश्चन किया था. इनका एवरेज निकाल लो 3 30 46 100x 10x दैट इज 460. तो एवरेज जो प्राइस आ रहा है तुम्हारी इन तीन टीज का 460 आ रहा है. एवरेज है 460 और सेल कितने पे हो रहा है 700 पर. द प्राइस इन द एनालिसिस पर केजी एट विच सी शुड सेल द रिमेनिंग टी 160. तो लाइक तो एलिगेशन लगा देना उसे 50% का प्रॉफिट चाहिए. तो मतलब इतनी अगर कॉस्ट प्राइस है तो सेलिंग प्राइस कितनी होनी चाहिए. 230 में ऐड कर दो 9690 और ये 700 पे कुछ सेल हो रही है. ये कितनी 1/6 है ना. तो ये 700 पे 1/6 सेल हुई तो ये 1 हो पाएगा. ये 5/5 पार्ट हो जाएगा. तो ये वैल्यू निकाल लेनी है. तो अगर ये देखो तो ये 10 है. तो अगर ये 10 है 5 2 जा तो ये 2 होना चाहिए. तो ये कितना होना चाहिए 692. अ शॉप ओनर बॉट अ टोटल ऑफ 64 शर्ट्स फ्रॉम होलसेल मार्केट एंड केम इन टू साइज स्मॉल एंड लार्ज. 64 शर्ट्स हैं टोटल स्मॉल एंड लार्ज. द प्राइस ऑफ द स्मॉल शर्ट वॉज 50% लेस 50 लेस देन द साइज ऑफ. ओके तो इसका x होगा तो इसका x प्लस 50 होगा. टोटल 64 है. तो अगर ये प्राइस है क्वांटिटी ले लें. अगर ये y है तो 64 माइनस y है. सी पेड 5000 फॉर लार्ज शर्ट. तो टोटल इसका कितना आ जाएगा एक्स वाई. स्मॉल का आ जाएगा स्मॉल का. इसका आ जाएगा एक्स 50 64 माइनस वाई. लार्ज का 5000 है इसका है 1800. टू इक्वेशन टू अननोन बट यहाँ पर ये आ रहा है तो इसलिए क्वाड्रेटिक बनेगा एंड देन वी विल बी एबल टू सॉल्व. ओके थोड़ा डिफिकल्ट होगा आई थिंक ये कैलकुलेट करना. अदरवाइज तो कोई इक्वेशन लिखने में आई डोंट थिंक किसी को कोई प्रॉब्लम रहा होगा. कैन वी गेस लाइक कैन वी एक्स और वाई का वैल्यू. कैन वी फिगर आउट. हमें निकालना है प्राइस ऑफ लार्ज एंड स्मॉल शर्ट टुगेदर. हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है बेसिकली. एक्स की वैल्यू अगर निकल जाए तो काम बन जाएगा.
एक्स की वैल्यू हंड्रेड और एटीन। अच्छा, ये सब करने में एग्जाम में ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना, ठीक है? 150 अगर होता है तो ठीक है, लाइक आई विल ट्राई 10 सेकेंड, अगर नहीं होगा तो मैं आगे लाइक नॉर्मल अप्रोच से करूँगा इक्वेशन बनाकर। अच्छा, एक और चीज़ है यहाँ पर, हम क्या कर सकते हैं, डेटा यूज़ करके एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो डेट इज़ 2x + 50, अगर ये 150 होता है तो x = 50 आ जाएगा, x = 50। तो एक्स अगर मैं 50 रखूँ तो दिस इज 100, तो 60y - 50 14 और 50 रखने पे नहीं, 14 और 50 नहीं आया, तो ये नहीं है। 255 अगर मैं रखूँ तो 2x + 50 = 255, तो ये तो इंटीजर नहीं आएगा, ये तो इंटीजर नहीं आएगा, तो यहाँ पर इंटीजर ये भी हट जाएगा, है ना? इंटीजर आना चाहिए, ये सही था ना? लाइक तो 175 भी फिर हट जाएगा। ओके, तो ऐसे तो 200 भी हट जाएगा, नहीं 200 पे आ जाएगा, 200 पे कितना, 250 आएगा ना यार, इससे अच्छा मैं वही सॉल्व कर लेता। चलो एनीवे, अब तो एक ही दो ऑप्शन मुझे चेक कर लेते हैं। 200 तो 150 75 150 200 है ना, 75 अगर 75 है, अगर यहाँ से देख लो, अगर ये 75 है, 100 4 3 कितना था ये, 6 24 y 24 24 पुट करोगे तो कितना आएगा, 40 आएगा। 75 पुट करोगे तो 75 50 125 आएगा, हाँ ये आ जाएगा 5144 ना, 250 and 500, फाइन। सो दिस इज द राइट आंसर। सो आइदर यू कैन गो फॉर, आई थिंक अगर ये ऑप्शन ना होते तो डेफिनेटली लाइक ये गेस करना थोड़ा डिफिकल्ट होता, बट ऑप्शन का यूज़ करके आई थिंक वी कैन फिगर आउट। ओके, सो आई थिंक दीज आर द क्वेश्चंस फ्रॉम योर प्रॉफिट एंड लॉस, एंड मेक श्योर यू ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल फॉर ऑल द अपडेट्स। लाइक जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा, आई विल फर्स्ट शेयर द लिंक इन दिस टेलीग्राम चैनल, सो मेक श्योर यू ज्वाइन दिस। सो दैट्स इट फॉर टुडे, लेट्स सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।